वेलकम टू ओडिया स्कूल। ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ଦଶମ ଶ୍ରେଣୀ ବୀଜଗଣିତର ପ୍ରଥମ ଅଧ୍ୟାୟ ପାର୍ଟ ଟୁ। ପ୍ରଥମ ଅଧ୍ୟାୟ ପାର୍ଟ ୱାନ ରେ ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ତାର ସମୀକରଣ କ'ଣ, ସମୀକରଣର ସମାଧାନ ପାଇଁ ଆମର ତାର ଜ୍ୟାମିତିକ ପରିପ୍ରକାଶଟା କେମିତି, ଜ୍ୟାମିତିକ ପରିପ୍ରକାଶ କେମିତି ଥିଲା ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ। ଆଜି ପଢ଼ିବା କ'ଣ ନା, ଲେଖଚିତ୍ର ଦ୍ୱାରା ସହ ସମୀକରଣ ଦ୍ୱୟର ସମାଧାନ କେମିତି ପାଇପାରିବା। ତ ପିଲା ଯେଉଁମାନେ ନୂଆ ଚ୍ୟାନେଲକୁ ଦେଖୁଛନ୍ତି ତ ସବସ୍କ୍ରାଇବ କରନ୍ତୁ, ସହଜରେ ଭିଡ଼ିଓ ପାଇପାରିବେ। ତ ସିରିଜ ଆମର ଏବେ ଚାଲିଛି 10th ର ବା ଦଶମ ବୀଜଗଣିତର ସିରିଜ ଗୁଡ଼ାକ, ପିଲାମାନେ ପଢ଼ିବା ପାଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ସହଜ ହେବ। ଚାଲନ୍ତୁ ପଢ଼ିବା ଏବେ କ'ଣ, ସହ ସମୀକରଣର ଲେଖଚିତ୍ର ଦ୍ୱାରା ସହ ସମୀକରଣ ଦ୍ୱୟର ସମାଧାନ କେମିତି ହେଉଛି। ଲେଖଚିତ୍ର ଆମେ ଜାଣିଛେ କ'ଣ, ଲେଖଚିତ୍ରର ଆମେ ପଢ଼ିଥିଲେ ନବମ ଅଷ୍ଟମ କ୍ଲାସରେ ଗ୍ରାଫର ବିଷୟରେ ଟିକେ ଟିକେ ଜାଣିଥିଲେ। ତ ଲେଖଚିତ୍ରର ଇଂଲିଶ ହେଉଛି କ'ଣ, ଗ୍ରାଫ। ଗ୍ରାଫ ପିଲାମାନେ ସବୁ ଜାଣିଛ, ଗ୍ରାଫରେ କେମିତି ଏକ୍ସ ଆକ୍ସିସ୍ ୱାଇ ଆକ୍ସିସ୍ ନେଇକି ଗ୍ରାଫଟା ବନା ହୁଏ। ତ ଆମେ ଏବେ ଦେଖିବା ସେଇ, ଏଇ ଯେଉଁ ଆମେ ସମୀକରଣ ପଢ଼ିଥିଲେ କ'ଣ ପଢ଼ିଥିଲେ, ସମୀକରଣ ହେଉଛି ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ବି ୱାଇ ପ୍ଲସ୍ ସି, ଏକଘାତୀ ସମୀକରଣ। ଏଇ ଦୁଇଟା, ଏଠି ମୁଁ ଗୋଟେ ସମୀକରଣ ଲେଖିଲି, ଏମିତି ଦୁଇଟି ସମୀକରଣର ସମାଧାନ କେମିତି ଲେଖଚିତ୍ର ଦ୍ୱାରା ଆମେ କରିପାରିବା ଦେଖିବା। ଆଗ ଆମେ ଷ୍ଟେପ ଗୁଡ଼ାକ ଦେଖିବା ହେଲା, ଷ୍ଟେପ ଗୁଡ଼ାକ କ'ଣ ଜାଣିଦେବା। ତ ଫାର୍ଷ୍ଟ ଷ୍ଟେପ ହେଉଛି କ'ଣ, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମର ଯେଉଁ ଇକ୍ୱେସନଟା ଥିବ ବା ସମୀକରଣଟା ଥିବ ତାକୁ ଆମେ ପ୍ରଥମେ କ'ଣ କରିବା, ସରଳ କରିବା ହେଲା। ସରଳ ମାନେ ସହଜ କରିବା, ତାପରେ କ'ଣ କରିବା, ସମୀକରଣ ଗୁଡ଼ିକୁ, ସମୀକରଣ ଗୁଡ଼ିକୁ ୱାଇ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏମ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ଏଇ ଫର୍ମକୁ ଆଣିବା ହେଲା। ମୁଁ ଏଇଟା ବତେଇବି, ଆଗ ଷ୍ଟେପ ଗୁଡ଼ାକ କହିଦଉଛି, ତାପରେ କ'ଣ କରିବା, ଏଇ ଫର୍ମରେ ବା ଏଇ ରୂପରେ ଲେଖିବା ହେଲା। ତାପରେ କ'ଣ ଦେଖିବା, ଏକ୍ସ ଏଇ ଏଇଟା କରିସାରିଲା ପରେ ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ବା ୱାଇ ର ମୂଲ୍ୟ, ଯାହା ଯୋଉଟାର ବି ଭ୍ୟାଲୁ ଆମେ ମୂଲ୍ୟ ପକେଇବା ମନରୁ ନବା, 1, 2, -1, -2 ଏମିତି ସବୁ ନେଇକି ପକେଇବା। ପକେଇକି କ'ଣ କରିବା, ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ହଉ ବା ୱାଇ ର ମୂଲ୍ୟ, ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇକି ଆମର ଏଠି ୱାଇ ର ମାନ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା। ତ ଏକ୍ସ କୁ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଏକ୍ସ କୁ ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନବା। ତ କାହିଁକି ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନବା, ତ ଆମକୁ ଗ୍ରାଫରେ ଦର୍ଶେଇଲା ବେଳେ ଆମେ ଏଇ ଯୋଉ ଗ୍ରାଫରେ ଦର୍ଶେଇବା, ଆମେ ଯଦି ଗୋଟେ ଭଗ୍ନାଶ ନବା ବା ଦଶମିକରେ ନବା, ଦର୍ଶେଇବା ପାଇଁ ସହଜ ବାଗି ହେବନି, ତେଣୁକରି ଆମେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନେଲେ ଆମେ ଇଜିଲି ତାକୁ ଦର୍ଶେଇ ପାରିବା। ସେଥିପାଇଁ ଗୋଟେ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନବା ଯୋଉଟା କି ଏକ୍ସ ର ମାନ ୱାଇ ର, ଏକ୍ସ କୁ ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନେଇ, ପୂର୍ଣ୍ଣ ସଂଖ୍ୟା ନେଇ ହେଲା ୱାଇ ର ମାନ ନିର୍ଣ୍ଣୟ କରିବା ହେଲା। ପିଲାମାନେ ମୋ ହ୍ୟାଣ୍ଡ ରାଇଟିଂ ଭଲ ନୁହେଁ, ତ ଦେଖନ୍ତୁ ଯେ ବୁଝିପାରୁଛନ୍ତି କି ନାହିଁ କୁହନ୍ତୁ, ଯୋଉଠି ବୁଝି ନ ପାରନ୍ତି ମତେ କହିବେ, ଆମର ପାଠ ବୁଝିବାର ଅଛି, ହ୍ୟାଣ୍ଡ ରାଇଟିଂ ବୁଝିଲା ଭଳିଆ ମୁଁ ଟିକେ ଲେଖିବାକୁ ଚେଷ୍ଟା କରୁଛି, ପିଲାମାନେ ଯେମିତି ବୁଝିପାରିବେ, ତଥାପି ଯୋଉଠି ବୁଝି ନ ପାରିବେ ମୋତେ କମେଣ୍ଟ ବକ୍ସରେ ଜଣାନ୍ତୁ। ତ ଏଇଟା ତାପରେ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଏକ୍ସ ର ମାନ ନେଇକିରି ପକେଇଲେ ୱାଇ ର ଭାଲ୍ୟୁ, ୱାଇ ର ମାନଟା ପାଇଲେ, ତାପରେ କ'ଣ କରିବା, ଏହାକୁ ତାପରେ ସାରଣୀ କରିବା ହେଲା। ସାରଣୀ ମାନେ ଟେବୁଲ ହେଲା, ସାରଣୀ କରିବା, ସାରଣୀ ମାନେ ଏମିତି ଗୋଟେ ଟେବୁଲ ହବ ଯୋଉଥିରେ କି ଏଇଠି ଏକ୍ସ ରହିଲା ୱାଇ ରହିଲା, ଏକ୍ସ ର ମୂଲ୍ୟ ଗୋଟେ ନବା, ୱାଇ ର ମୂଲ୍ୟ ପାଇବା, ଏଠି ଏକ୍ସ ର ମୂଲ୍ୟ ପକେଇ ପୁଣି ଅତି, ଶୁଣ ଆମର ଯୋଉ ଲେଖଚିତ୍ରର ସମୀକରଣ ସମାଧାନ କରିବା ଅତି କମରେ ଦୁଇଟି ମୂଲ୍ୟ ତ ନିହାତି ବାହାର କରିବାକୁ ପଡିବ, ଦୁଇଟିର ମୂଲ୍ୟ ଆମେ ନିରୂପଣ କରିବା, ଦୁଇଟିର ମୂଲ୍ୟ ନିରୂପଣ କରିବା ହେଲା। ଦୁଇଟିର ମୂଲ୍ୟ ଯେମିତି ହେଲେ ନିରୂପଣ, ଅଧିକ କଲେ ଆମେ କରିପାରିବା କିନ୍ତୁ କମରେ, କମରେ ଅତି କମରେ ଦୁଇଟି ତ ମୂଲ୍ୟ ବାହାର କରିବାକୁ ପଡିବ, ଦୁଇଟିର ମୂଲ୍ୟ ବାହାର କଲେ ହିଁ ଆମେ ଗ୍ରାଫ ଚିତ୍ର କରିବାକୁ ସହଜ ହବ। ତ ଦେଖ ଆମେ କ'ଣ କରିବା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଆମେ ଲେଖଚିତ୍ର ସମୀକରଣ ସମାଧାନର ପ୍ରୋସେସ ବା ଷ୍ଟେପ ଦେଖିବା। ଷ୍ଟେପ ଗୁଡ଼ା କ'ଣ ନା, ଫାର୍ଷ୍ଟ ଯଦି ଦେଇଥିବ ବଡ଼ ଆକାରରେ କି ଏପଟ ସେପଟ ହେଇଦେଇଥିବ, ମନେକର ଏଠି ଦେଇଛି ଏକ୍ସ, ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ୱାଇ, ୱାଇ ଜାଗାରେ ଏକ୍ସ ଥିବ, ତ ଆମେ ତାକୁ କ'ଣ ସରଳ କରି ଲେଖିବା, ସମୀକରଣର ଫର୍ମକୁ ଆଣି ଲେଖିବା। ତାପରେ କ'ଣ କରିବା, ସମୀକରଣ ଗୁଡ଼ିକୁ ୱାଇ ଇକ୍ୱାଲ ଟୁ ଏମ ଏକ୍ସ ପ୍ଲସ୍ ସି ରୂପରେ ଲେଖିବା ହେଲା। ତ ଏଇଟା ମୁଁ ଗୋଟେ ଉଦାହରଣ ନେଲେ ବୁଝିପାରିବ, ଏବେ ଖାଲି ବୁଝ, ତାପରେ
कौन स्टेप है तापर कौन कर एक्स को गोटे पूर्ण संख्या नवा जोटा कि एक्स रूल्य को पकईकि इक्वेशन में वाई रूल्य पाइबा बुझिपारे तापर जो मूल्यटा पाइबा ये आम सारणी करवा टेबुल करवा टेबुल कौन नवा एक्स रूल्य पकड़े वाई रूल्य के तो यहाँ को आम लिखा यहाँ लिखि सारापर आम ये पाइले कौन आमर सब बिंदु पाइले आमर एक्स आक्सीस वाई आक्सीस मूल्य पाइले तो यहाँ को लेकिन आम एबे ग्राफ रे बा लेख चित्र रे समाधान करिबा देखिबा उदाहरण मु पिला माने तम मानकर बही रे जो अच्छी उदाहरण मु सेई सेई उदाहरण नै कि बुझौची कारण पिला माने सहज रे बुझी परिबे हैला पिला मानको बुझिबा को सहज हबो। देखो फर्स्ट प्रथम उदाहरण उदाहरण एक रे कोन अच्छी तमरो ना x प्लस 2y माइनस 3 इक्वल टू 0 आ गोटे क्वेश्चन आ गोटे समीकरण कोन अच्छी 2x माइनस y माइनस 1 इक्वल टू 0 पिला कही आपको सरल करवा कौन सरल कर ठीक फर्म अच्छी ना एक्स वाई तापर ध्रुवांक अच्छी ठीक अच्छी तो यहाँ भी सही फर्म अच्छी तमाम यहाँ ठीक अच्छी तो आम ये कौन करवा आगे आमर कौ फर्म को आठ कही वाई इक्वाल टू एम एक्स प्लस सी फर्म को आने गले कौन करवा आम वाई को आग कन्स्टाट रखा वाई रूल्य बाहर करवा तेणुकर बुझापी प्रोसेस पूरा गोटे गोटे स्टेप्रे कर पाने देख एक्स प्लस टू वाई इक्वाल टू ये माइनस थ्री थी एपट गले कौन है प्लस थ्री बुझिपारे तापर कौन करवा खाली वाई रूल्य आम बाहर अच्छी तो वाई टर्म को मुझे रखिली तापर थ्री अच्छी एक्सटा कौन प्लस अच्छी एपट गले माइनस हो गला तो सेमती खाली वाई रूल्य बाहर करी तेणुक थ्री माइनस एक्स ये दुईटा कौन गुणन होसले हरा है तमें आमर वाई रूल्य है ये मुझा पाइली वाई इक्वाल टू एम एक्स प्लस सी फॉर्म रे आसिला तापर एबे देखिबा कोन एटा देखिबा कोन ए द्वितीय इक्वेशन बा द्वितीय समीकरण कोन अछि से भला करबि मु 2x - y इक्वल टू आगो ध्रुवक को सपोर्ट को नेली कते हला 1 हला माइनस 1 थिला एटा प्लस 1 हला तो एबे कोन करबा y को नबा गोटी गोटी के नउछि पिला माने बुझिबा को सहज हबो y माइनस y इक्वल टू 1 एपटे प्लस 2x थिला एपट को आसिला कोन ला माइनस 2x तो ये कौन हम खाली वाई रैल्यू कैसे हम ये माइनस थी मुझे आनी माइनस को गुणीदेली तो ये कैसे माइनस वन माइनस इंटु माइनस प्लस टू एक्स जो पिला मानकर अबे डाउट होची जे प्लस माइनस गुणिले माइनस प्लस गुणिले कौन हो जानी पार ना प्लस माइनस माइनस प्लस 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 माइनस संख्या थी कौन हो तो आमर गोटे अलजेब्रार अच्छी वीडियो फॉर्मूला खाली तो सेठी मु सहज रे बुझेछि सेठी जाई कि देखि देबे सेठी भलो कि सहज रे बुझि परिबे तापर एटी कोन हला हमरो वाई रो वैल्यूटा केतला आगो एक्स रुए तो 2x - 1 तो एटा हमरो आसीला वाई रो मूल्य पाइबाय थरे तो एटा आ एटा रे आमे एबे वैल्यू पकेबा कोन वैल्यू पकेबा आमे पढीतले इक्वेशन रे कोन पकेबा एक्स रो मूल्य पकेबा एक्स रो मूल्य पके कि वाई रो मानटा पाइबा तो एक्स रूल्यटा पकईवा के पकईवा देख फास्ट ये कौन करी कौन हम एक्स एटा वाई एटा सारणी करा हबो तो आगो मूल्य पकईवा कौन देखा फास्ट मुझे इक्वेशन रे है यार आर सारणी ए द्वितीय इक्वेशन रहा सारणी द्वितीय समीकरण रहा सारणी है तो यार कौन करी मुझे जदि वाई इक्वाल टू थ्री माइनस एक्स रूल्य जब मुझे पकेबी एक्स रूल्य मन कर पकेली है तेल वाई के हम ना एक्स माइनस सरी थ्री माइनस एक्स जगार के वन पकेली बाय टू ता मैंने कौन टू बाय टू तीन गुड़ाक दुई टू बाय टू इक्वाल टू के दीटा संख्या एक हरण हेल्ले वन हुए तो मैंने मुझे एक्स रूल्य वन पकेले वाई रूल्य के वन बाहर बुझिपारे तो ये गोटे सारणी सरु द्वितीय सारणी को जीवा सेमती एक्स रूल्य मु पिला मैंने देख निजे भी टिके मुंड खर्च करिया पड़ो तो केते पकेले जीरो हबो केते बहुत बड़ नबा नबनी कारण जिते छोट नब तुमर ये लेख चित्र करिवारे सहज हबो कैलकुलेशन करिवारे भी सहज हबो तो ये आम नबा एक्सटा गोटे केते नबा देख ये टू ने मुझे एक्सटा टू नौ पिला मैंने देख एक्सटा टू ने कौन हम टू थ्री माइनस टू थ्री माइनस टू बाय टू तो ये कैसे हो जाऊँ वन बाय टू ये कौन भग्नाश आसीगला मुझे कही भग्नाश ने आम ये दर्शेवा
ସୁବିଧା ହବନି ଅସୁବିଧା ହବ, ତେଣୁକରି ଆମେ ଏଇଟାକୁ ନବାନି। ଆଉ କ'ଣ ନବା? ଟୁ ନବାନି ତ ଥ୍ରୀ ନବା, ଥ୍ରୀ ନବା ଦେଖିବା, ଏକ୍ସର ମୂଲ୍ୟ ଥ୍ରୀ ନବା। ତାହେଲେ ୱାଇ କେତେ ହବ? ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ମୁଁ ଥ୍ରୀ ପକେଇଲି, ବାଇ ଟୁ, ଥ୍ରୀରୁ ଥ୍ରୀ ଗଲେ କେତେ? ଜିରୋ ବାଇ ଟୁ। ଆମେ ଜାଣିଛେ ଲବ ଜିରୋ ଥିଲେ ମୂଲ୍ୟଟା କ'ଣ ହୁଏ? ଜିରୋ ହିଁ ହୁଏ। ତା ମାନେ ଏକ୍ସ ଯେତେବେଳେ ତିନି, ୱାଇର ମୂଲ୍ୟ କେତେ? ଜିରୋ। ତ ଗୋଟେ ସାରଣୀ ପାଇଲେ, ସେମିତି ଆର ସାରଣୀ ପାଇବା କେମିତି? ଦେଖ ପିଲାମାନେ, ମୁଁ ଯଦି ଏଇଠି ଏକ୍ସ ର ମୂଲ୍ୟ ୱାନ୍ ନଉଛି, ତାହେଲେ ୱାଇ କେତେ ହବ ଦେଖିବା। ୱାଇ କେତେ? ଟୁ ଇନ୍ଟୁ ଏକ୍ସ, ଏକ୍ସ ଜାଗାରେ ୱାନ୍ ପକେଇଲି ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ତ ଏଠି କେତେ ହଉଛି? ଦୁଇ କେ ଦୁଇ, ସେଟା ଏକ, ଦୁଇରୁ ଏକ ଗଲେ ଏକ। ତା ମାନେ ଏକ୍ସଟା ୱାନ୍ ହେଲେ ୱାଇଟା ବି ୱାନ୍ ହଉଛି। ସେମିତି ଯେତେବେଳେ ଏକ୍ସଟା ଟୁ ନେବି, ତାହେଲେ ୱାଇ କେତେ ହବ ଦେଖିବା। ଟୁ ଇନ୍ଟୁ ଏକ୍ସ ର ମୂଲ୍ୟ କେତେ? ଦୁଇ, ଟୁ ଇନ୍ଟୁ ଟୁ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍, ତ ଦୁଇ ଦୁଣେ ଚାରି, ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ ଟୁ କେତେ? ଥ୍ରୀ। ତ ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଏକ୍ସ ର ମୂଲ୍ୟ ଟୁ ନେଉଛେ, ୱାଇ ର ମୂଲ୍ୟ ଥ୍ରୀ ହେଉଛି। ବୁଝିପାରିଲେ ପିଲାମାନେ ଏପର୍ଯ୍ୟନ୍ତ? ତ ଆମେ ଏବେ କ'ଣ କରିବା? ଏ ଯେଉଁ ପଏଣ୍ଟକୁ ଆମେ କ'ଣ କହୁ? ଏ ଯେଉଁ ଆମେ ପାଇଲେ ସ୍ଥାନାଙ୍କ, ଏକ୍ସ ଆଉ ୱାଇର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ପାଇଲେ, ଏଇଟା ଏକ୍ସ ଆଉ ଏଇଟା ୱାଇର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ପାଇଲେ, ତ ଆମର କ'ଣ କୁହାଯାଏ? ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣରେ ପି ୱାନ୍ ପି ଟୁ ଦୁଇଟା ସ୍ଥାନାଙ୍କ ନୂଆଯାଏ। ପି ୱାନ୍ ହେଉଛି କେତେ? ୱାନ୍ ୱାନ୍ ସ୍ଥାନାଙ୍କ। ପି ଟୁ ର ସ୍ଥାନାଙ୍କ କେତେ? ପି ଟୁ ମାନେ ଆଉ ଗୋଟେ ଯେଉଁ ବାହାରିଲା ମୂଲ୍ୟ କେତେ? ଥ୍ରୀ ଜିରୋ। ସେମିତି ଏଠି କ'ଣ ନିଆ ହେବ? ଦ୍ୱିତୀୟ ସମୀକରଣରେ କ୍ୟୁ ୱାନ୍ ର ସ୍ଥାନାଙ୍କ କେତେ? ଗୋଟେ ହେଉଛି ୱାନ୍ ୱାନ୍, କ୍ୟୁ ଟୁ ର ସ୍ଥାନାଙ୍କ ହେଉଛି କେତେ? ଟୁ ଆଉ ଥ୍ରୀ। ତ ଏଇଟାକୁ ଆମେ ଏବେ ଲେଖଚିତ୍ରରେ ଦେଖିବା, ହେଲା ପିଲାମାନେ? ଏବେ ଦେଖ ଲେଖଚିତ୍ରରେ ଦେଖିବା ଆମେ କ'ଣ କରିବା। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଏଠି କେତେ ଦେଇଛେ ଏଠି ଦେଖିବା, ଅଧିକ ସଂଖ୍ୟା ଆମର ଏଠି ୱାନ୍ ଟୁ ଥ୍ରୀ ହେଇଯାଉଛି। ଫାର୍ଷ୍ଟ ଦେଖିବା ପ୍ରଥମ ଶ୍ରେଣୀରେ କ'ଣ ନିଆଯାଇଛି। ପ୍ରଥମ ଇକ୍ୱେସନର ୱାନ୍ ୱାନ୍ ହେଲା, ଏକ୍ସ ଏକ୍ସ ଯଦି ୱାନ୍, ୱାଇ ବି ୱାନ୍। ତା ମାନେ ଏକ୍ସ ର ଏଇ ଏକ୍ସ ଅକ୍ଷ ଶ୍ରେଣୀଟା ଟିକେ ବୁଝିଦେବା ଫାର୍ଷ୍ଟ। ସବୁ ଏଇଟା ହେଉଛି ଏକ୍ସ, ଏଇଟା ଏକ୍ସ ଡ୍ୟାସ୍, ୱାଇ ୱାଇ ଡ୍ୟାସ୍। ଆମେ ଜାଣିଛେ ଆମର ଆମର ପ୍ରଥମ ପଦ କ'ଣ ଜାଣିଛେ? ପ୍ରଥମ ପଦରେ ପ୍ଲସ୍ ହବ, ଦ୍ୱିତୀୟ ପଦର କ'ଣ ହବ? ପ୍ଲସ୍ ମାଇନସ୍। ଏଇଟା ହେଉଛି ତୃତୀୟ ପଦରେ ଏକ୍ସ ବି ମାଇନସ୍, ୱାଇ ବି ମାଇନସ୍, ତୃତୀୟ ପଦରେ ମାଇନସ୍ ମାଇନସ୍ ହବ। ଏଇଟା ହେଉଛି କ'ଣ? ଏକ୍ସ ମାଇନସ୍ ୱାଇ ପ୍ଲସ୍ ହବ। ପ୍ରଥମ ପଦରେ କ'ଣ? ଦୁଇଟା ଯାକ ପ୍ଲସ୍ ହବ। ତ ଚତୁର୍ଥ ପଦରେ କ'ଣ ହବ? ଏକ୍ସଟା ପ୍ଲସ୍, ୱାଇଟା ମାଇନସ୍ ହବ। ତ ଆମେ ଏଇଟାକୁ ଏଇଟା ରଖିବା, କ'ଣ କରିବା? ଏକ୍ସ ୱାନ୍, ମୁଁ ଏବେ ସେମିତି କରୁଛି, ଏକ୍ସଟା ୱାନ୍, ୱାଇଟା ବି ୱାନ୍। ତ ଏଇଟା ହେଲା, ଏଇ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା ଆମର ପି ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ ହେଲା। ଆଉ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ କ'ଣ ଏଇ ସମୀକରଣର? ଆଉ ଗୋଟେ କ'ଣ ହେଉଛି? ଏକ୍ସ ଥ୍ରୀ ହେଲେ ୱାଇ ଜିରୋ। ଏକ୍ସ ଥ୍ରୀ, ଏକ୍ସ ଥ୍ରୀ ଏଇଠି, ୱାଇ ଜିରୋ ମାନେ ୱାଇ ର ଜିରୋ ମାନେ କିଛି ନାହିଁ। ତ ଜିରୋ ମାନେ ଗୋଟିଏ, ଏକ୍ସଟା ଏଇଠି ହିଁ ଆମର ଏଠି ପି ଟୁ ପଏଣ୍ଟଟା ଏଇଠି ହବ। ତ ଏଇଟା ହେଲା ପି ୱାନ୍। ତ ଏଇ ଆମର କ'ଣ କରିବା? ଏଇଟାକୁ ଯୋଡ଼ିଦେବା ପିଲାମାନେ ଦେଖ। ଏଇଟା ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଥିଲା ଆମର, ଆଉ ଗୋଟେ ପଏଣ୍ଟ ଥିଲା, ଏଇଟା ହେଉଛି ୱାନ୍ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ, ପି ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ, ଏଇଟା ହେଉଛି ପି ଟୁ ପଏଣ୍ଟ। ସେମିତି ଆଉ ଗୋଟେ ଆମର ଦେଖିବା ପିଲାମାନେ, ମୋର ଲାଇନଟା ଟିକେ ସିଧା ହେଉନି, ଟିକେ ଦେଖିଦିଅନ୍ତୁ। ହେଲା ସମୀକରଣ ଏଲ୍ ୱାନ୍ ହେଲା, ଏଲ୍ ୱାନ୍ ବା ଆମର ପ୍ରଥମ ସମୀକରଣର ଏଇଟା ହେଉଛି ସରଳ ରେଖା। ଆଉ ଗୋଟେ ସମୀକରଣ ଦେଖିବା, ଏକ୍ସ ୱାନ୍ ଥିଲା ବେଳେ ୱାଇ ୱାନ୍, ଏଇଟା ପାଇଲେ କ୍ୟୁ ୱାନ୍ ପଏଣ୍ଟ। ଆଉ କ'ଣ ପାଇଲେ? ଆଉ ସେକେଣ୍ଡଟା କ'ଣ ଥିଲା ବା କ୍ୟୁ ଟୁ ପଦ କ'ଣ ଥିଲା? ଗୋଟେ ଏକ୍ସ ଟୁ ହେଲେ ୱାଇ ଥ୍ରୀ, ଏକ୍ସ ଟୁ ହେଲେ ୱାଇ ଥ୍ରୀ ହେଲା, ୱାଇ ଥ୍ରୀ ଏପଟେ ଏକ୍ସଟା ଟୁ ହେଲା, ତାମାନେ ଏଇ ବିନ୍ଦୁଟା ହେଲା। ତ ଏଇ ସରଳ ରେଖାଟା ଆମର ହବ ପିଲାମାନେ। ମୋର ଟିକେ ଧାଡ଼ି ଲାଇନଟା ଟିକେ ଠିକ୍ସେ ହଉନି, ତ ଆମର ବୁଝି ଦିଅନ୍ତୁ, ଏଇଟା ନିଜେ ନିଜେ ଭଲସେ କରିବେ ହେଲା। ତ ଏଇଟା ହେଲା ଏଲ୍ ଟୁ ପଏଣ୍ଟ। ତ ଦେଖ ଏଇଠି କୋଉଠି ଛେଦ କଲା, ଛେଦ ବିନ୍ଦୁ କ'ଣ ହେଲା? ଏଇଠି ୱାନ୍ ୱାନ୍, ମାନେ ଉଭୟରେ କୋଉଟା ହେଲା କମନ ବା ଛେଦ ହେଲା କ'ଣ? ଏଇ ପଏଣ୍ଟଟା ୱାନ୍ ୱାନ୍। ତ ଏଇଠି ଆମର ସମାଧାନ ହେଉଛି କ'ଣ? ଏଇଟା ଆମର ସମାଧାନଟା ହେଲା କ'ଣ? ଆମେ ଜାଣିଛେ ଯଦି ଛେଦ ହେଉଛି ଆମର ଗୋଟିଏ ସମାଧାନ ହବ, ସେ ସମାଧାନଟା ହେଉଛି କ'ଣ? ୱାନ୍ ଆଉ ୱାନ୍। ତା ମାନେ ଏକ୍ସ ର ମୂଲ୍ୟ ୱାନ୍, ୱାଇ ର ମୂଲ୍ୟ ୱାନ୍। ବୁଝିପାରିଲେ? ଲେଖଚିତ୍ର ସାହାଯ୍ୟରେ ଆମେ କେମିତି
समाधान बाहर करुचे, दुईटी समीकरण समाधान बाहर करुचे। तो एबे आमे देखिबा आउ गोटे इक्वेशन हैला, आउ गोटे इक्वेशन देखिबा तार समीकरण समाधान केमिति देखिबा। उदाहरण टू पिला माने तमरो जो जो उदाहरण अछि मु सेई सेई उदाहरण गुडीक पढ़ाऊँ जहाँफल पिला माने सहजरे बुझिपारे। पिला माने समस्तंकर माइंड समान न थाए, किछि पिला थांती सहजरे बुझिपारंती शीघ्र, आउ किछि पिला बहुत लेट्रे बुझंती। तेणुकर मु प्रति लाइन को माने सहजरे आउ गोटे भी छाड़ूनि भलसे बुझौछि, तेणुकर भलसे बुझिपारंतु बुझि नियंतु होला। एबे देखिबा दुईटा इक्वेशन कौन कौन, गोटे हैला एक्स माइनस 2y माइनस 7 इक्वल टू 0, आ गोटे हैला कौन एक्स प्लस वाई प्लस 2 इक्वल टू 0। तो यहाँ आम समीकरण समाधान कले कौन करवा, फास्ट वाई रूल्य बाहर करवा। तो वाई रूल्य बाहर करने कौन करवा, वाई टाक एकुटिया रखा। तो प्रोसेस में मुझे स्टेप बाय स्टेप करुच्ची। तो माइनस 7 एपट गले कौन है प्लस 7, तापर ये कौन हम ये आम फास्ट रखा कौन वाई टाक ही एकुटिया रखा है वाई रूल्य ही पाइबा ना। तो वाई एटा हमर को फॉर्म का सिबो वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, माने वाई रो मूल्य टा को हमें पाइबा। तो देखिबा एटी कोन होजी, तो एटी कोन हो वाई टा खाली रखी भी माइनस टू वाई इक्वल टू सेवेन माइनस एक्स। तो खाली वाई केते हो सेवेन माइनस एक्स बाय एटी माइनस टा एपुरु पड़े आसीला, तो ये सेट ब्राकेट टा रखिली बाय टू है टू टा हरण होगा। तापर ये कौन करवा देख ए स्टेप वाई इक्वाल टू ये कौन हम माइनस इंटु माइनस माइनस सेभेन हो माइनस एक्स इंटु यहाँ माइनस सेभेन हम प्लस एक्स बाय टू बा मुझे कौन लिखिपर आग एक्स लिखिले एक्स माइनस सेभेन बाय टू। तो वाई रूल्य है कैसे एक्स माइनस सेभेन बाय टू, यहाँ है आम वाई रूल्य। तो ये द्वितीय इक्वेशन ने कौन हम द्वितीय समीकरण कौन, तो ये देख एक्स प्लस वाई इक्वल टू के माइनस टू, टू टा प्लस अच्छे एपट बस माइनस टू है। तो ये देख पिला माने खाली वाई के माइनस टू माइनस एक्स प्लस थी ये आसा माइनस एक्स है। तो ये वाई इक्वल टू माइनस एक्स माइनस टू, तो यहाँ है तार समीकरण द्वितीय समीकरण वाई रूल्य है। तो आम कौन करवा, आम जाने चार्ट करवा मैं टेबुल करवा, टेबुल सारणी में कौन रखा सारणी में सारणी दीटा करवा, आर गोटे सारणी करवा एक्स वाई नवा सेमि द्वितीय इक्वेशन द्वितीय समीकरण भी गोटे सारणी हम एक्स वाई है। तो ये देखा पिला माने हैंडराइटिंग आउ एई जो लाइन पढ़ू ठीक से पढ़ूने ताकू पिला देखंतु ना पाठ उपर फोकस करंतु, पाठ बुझि पारुचंत कि नाही सेटा मते जणंतु। तले तु देखिबा एबे जदि मु एटी एक्स रो मूल्य एटी पकेबे, आमे जानतिले इक्वेशन कोन करबा एक्स रो मूल्य एटी केते पकेले वाई रो मूल्य केते हबो सेटा को आमे नबा। तो आमे जानिचे अति कम रे दुईटा इक्वेशन बाहर करबा, दुईटा रो मूल्य बाहर करले हमर समीकरण हमर सहज हबो लेखचित्र पई सहज हुए। तो एक्स टा मु फास्ट नेबी गोटे कौन एक्स रूल्य नी वन वन ने वाई ये केते हम देखा एक्स रूल्य जब वन नी तो वन माइनस सेभेन बै टू, तो कैसे माइनस सिक्स बै टू तो माइनस थ्री, तमें एक्स वन ने वाई है के माइनस थ्री बुझिपारे। सेमती टू ने कौन हो देख पे मैंने टू जदि नौ टू ने माइनस फाइव बै टू, आमर फाइव बाय टू टा कौन होती जो टू नौ फाइव बाय टू हूँ फाइव बाय टू टा आम भग्नाश भग्नाश आम नवानी तेणुक एक्स रूल्य आउ गोटे नवा के एक्स रूल्य थ्री नवा थ्री ना कौन हम वाई के देखा थ्री माइनस सेभेन बै टू थ्री रु माइनस सेभेन गले के माइनस फोर माइनस फोर बै टू माइनस फोर केमी है बड़ रु सान फेड़ा है कौन हुए बड़ चिन्ह रुए तेनालीर माइनस फोर है बड़ रिन्ह माइनस माइनस फोर बै टू, तो माइनस फोर बै टू के माइनस टू। तो ये कौन है एक्स रूल्य जोबले तीन होगी वाई रूल्य के माइनस दुई बा माइनस टू हूँ है। तो सेमती ये पकेबा आम ये पकेबा एक्स रूल्य के एक्स रूल्य जब मुझे वन पकाउ वाई के देखा
माइनस वन माइनस टू कहीं ना माइनस एक्स अच्छी तो माइनस वन माइनस टू के माइनस थ्री तो मैंने एक्स रूल्य वन वाई रूल्य माइनस थ्री तो एक्स रूल्य मुझे मन कर पकेबी टू पकेबी ये टू पकड़े माइनस फोर हम तो पे एक्स रूल्य मुझे माइनस टू पकोच माइनस टू ना कौन हो वाई इक्वल टू के देखा माइनस टू माइनस अच्छी एक्स माइनस एक्स तेणुक आउ गोटे माइनस रहा पुणी माइनस टू तो माइनस इंटू माइनस प्लस टू है माइनस टू प्लस टू माइनस टू जीरो तो माइनस टू पकड़े आम हम के वाई रूल्य जीरो हम तो यही आम सारणी मूल्य को ये पुट करिया फास्ट सारणी कौन एक्स वन थी वाई माइनस थ्री एक्स वन थी वाई माइनस थ्री मान चतुर्थ पदार वाई माइनस थ्री वाई माइनस थ्री एक्स हूँ वन पद बिंदु यार स्थानांक तो आउ गोटे कौन एक्स थ्री हेले वाई माइनस टू एक्स थ्री हेले वाई माइनस टू एक्स ये थ्री है वाई हूँ ये माइनस टू समीकरण आमर कौन है यहाँ हूँ गोटे यहाँ हूँ आम प्रथम समीकरण को आम एल वन नहींचे तो द्वितीय समीकरण कौन देखा एक्सटा वन वाईटा माइनस थ्री देखा एक्स वन वाई माइनस थ्री मान बिंदु ये स्थानांक सेमती एक्स माइनस टू हम यहाँ एक्स माइनस टू वाई जीरो मान वाई स्थानांक जीरो मान कि ना ये एक्स उपर ही रोक तो यहाँ हूँ आमर गोटे बिंदु यहाँ आमर हूँ यहाँ एल टू सरल रेखा है यहाँ हूँ आमर छेद बिंदु पे मैंने मोर लाइन टी एपट सेपट हो जानवे तो बुझातु यहाँ हूँ ग्राफ पेपर रईज रब मुझे खोलार करुच्ची बोली हो देखो ये पॉइंट हूँ आम साधारण बिंदु पाइले मैंने ये पी रानाक के वन माइनस थ्री तो मैंने आम समाधान के समाधान के वन माइनस थ्री आर मान कौन ना एक्स रानाक वन वाई रानाक माइनस थ्री है पे बुझीपारे एबे देखिबा उदाहरण थ्री रे कौन अच्छे उदाहरण थ्री रे कही निम्नलिखित सह समीकरण मान क्षेत्र में अन्य एकमात्र समाधान संभव कि नुहे परीक्षा कर देख है पे आम अन्य समाधान संभव मान कौन ना समाधान संभव होने कि असंख्य समाधान ये सब कौटा हूँ आम देखा है तो ये देखा इक्वेशन टा कौन देखिए देखा एर अच्छी कौन एक्स प्लस वाई माइनस थ्री इक्वल टू जीरो आ गोटे इक्वेशन कौन अच्छी समीकरण टू एक्स प्लस टू वाई माइनस सिक्स इक्वल टू जीरो तो देख पे आरो देख आ गोटे सर्टकट आरो अच्छी तो सर्टकट पर बढ़िया एवं खाली बुझी दियो तुम बही अनुसार जमी अच्छी बुझ ये कौन करवा आम वाई रूल्य बाहर कर कौन कर पड़ो एक्स प्लस वाई इक्वल टू माइनस थ्री थी एपट को आसला प्लस थ्री है कौन वाई इक्वल टू के हम थ्री माइनस एक्स सेमती यहाँ कौन करी टू एक्स प्लस टू वाई इक्वल टू माइनस सिक्सटा एपट को डाण पट को आसे कौन है प्लस सिक्स हो गला तो तापर टू वाई इक्वल टू मैंने वाई टर्म आम रही है वाई टर्म बाहर करवा वाई रूल्य बाहर करेंगे वाई टा को गोटे पट को रखा तेणुक सिक्स ये टू एक्स प्लस अच्छे ये टू एक्स माइनस है कौन हम खाली वाई रूल्य के हम सिक्स माइनस टू एक्स बाय टू है आर मान कौन ये आम जाने सिक्स बाय टू हम माइनस टू एक्स बाय टू हम तेज सिक्स बाय टू के थ्री माइनस टू बाय टू है वन मैंने एक्स वाई इक्वाल टू के थ्री माइनस एक्स है देख यू जना पड़ जाए दीटा समीकरण वाई रूल्य सामान है तो आउ ग्राफ आम सारणी करने को पड़बन कारण एक्स ये देख एक्स जदि मुबी ताल कौन हम एक्स जदि वन नेबी ताल कौन हम मूल्य वाई रूल्य के हम थ्री माइनस वन इक्वल टू टू तो एक्स रूल्य जदि मुबी ये सारणी करी रुह एक्स वाई
एक्स रो मूल्य तो वन हो वाई रो मूल्य टू तो एक्स रो मूल्य जत बड़े टू हम से एक्स वाई रो मूल्य वन हम तो से नो नहीं कि थ्री टाक नौ एक्स रो मूल्य थ्री हेले वाई रो मूल्य कत हो थ्री माइनस थ्री इक्वाल टू जीरो तो वाई रो मूल्य थ्री हेले एक्स रो मूल्य जीरो तो ये वाई दुईटा समीकरण वाई सामान तेणुक दुईटा समीकरण एका तो आम ये कौन करवा दुईटा समीकरण सामान अच्छी आर सारणी जहा हम यटार भी सारणी से हम एक्स वाई एक्स वन वाई टू एक्स थ्री हेले वाई जीरो है ना तो ये आम कौन करवा लेख चित्र करवा देख एक्स वन वाई हूँ टू एक्स वन वाई हूँ टू ए बिंदु तो आउ गोटे हूँ कौन एक्स थ्री हेले वाई हूँ जीरो मैंने एक्स थ्री ये वाई वाई जीरो मान से आम एक्स अक्ष पर ही रही ये आम हूँ कौन पे सेमती द्वितीय समीकरण भी वाई इक्वाल टू से तेणुक आम समीकरण दीटा कौन हम पे देख वाई टू हेले एक्स वन आउ एक्स थ्री हेले वाई हूँ जीरो तो ये दीटा पॉइंट आम पाइले ये दीटा पॉइंट दीटा समीकरण एका अच्छी है ना दीटा समीकरण आरे ऊपर ऊपर ही ओवरलैप होती मन कर एल वन आ गोटे अच्छी तार ऊपर ही अच्छी हूँ एल टू है तो आम दीटार स्थानांक हूँ के गोटे पाइचे तो देख पे आम जाचे जो आम पूर्व क्लास पढ़ीचे जो गोटे सरल रेखा एल वन आउ गोटे सरल रेखा एल वन पुणी एल टू जो दुईट सरल रेखा एल वन आउ एल टू एक बा अभिन्न हूँ बा गोटे उपर आ गोटे रुहं से तो आम कौन हुए असंख्य समाधान संभव हुए तो ये आम के तो आम ये कौन जान लें समीकरण द्वय सरल रेखा कौन हो एक हूँ कौन एक बा अभिन्न तेणुक आमर साधारण बिंदु असंख्य समाधान आम समाधान हूँ कौन असंख्य समाधान है असंख्य समाधान ये आम पार असंख्य भैलू तार पाई है एक्स आउ वाई मूल्य असंख्य पाई केमी ये देख ये जमी पाइले आमर दुई आउ एक तो ये भी पाई तीन शून ये तीन शून पाइजे सेमटे भी सामान सामान पाई तो एमती आमर सब सामान सामान ही हम कारण वाई रूल्य जी एक्स रूल्य से गोटे इक्वेशन र आउ गोटे इक्वेशन आउ गोटे समीकरण भी से एका मूल्य तेणुक दुईटे जाक आम सब कौन असंख्य समाधान संभव तो ये देखा आउ गोटे बी रुम क्वेश्चन कौन देना बी क्वेश्चन टा देखा बी रे कौन अच्छे एक्स प्लस वाई माइनस थ्री इक्वल टू जीरो एक्स प्लस वाई माइनस फाइव इक्वल टू जीरो तो ये आम कौन करवा फास्ट वाई रूल्य वाई पाइबा वाई रूल्य पाइबा गले प्रोसेस एक्स प्लस वाई इक्वाल टू माइनस फाइव थी एपट गला कौन प्लस फाइव हो गला तो खाली वाई इक्वाल टू के फाइव माइनस एक्स एटी सेमती एक्स प्लस वाई इक्वाल टू के माइनस थ्री थी एपट को आसे प्लस थ्री होगा तो खाली वाई के थ्री माइनस एक्स एक्स प्लस एक्स थी एपट को आसा माइनस एक्स होगा तो वाई रूल्य पाइले थ्री माइनस एक्स एटी हूँ वाई रूल्य फाइव माइनस एक्स तो ये आम कौन करवा दीटा जाक सारणी करवा सारणी करवा कौन देख दीटा जाकर आम से कौन गोटे थी आम गोटे नहीं कि बाहर करू अच्छी कौन दीटा अलग अलग अच्छी तो मुझे कौन कली दीटा अलग अलग सारणी कली एक्स वाई अलग अलग कली कारण वाई रूल्य अलग अच्छी एटी अलग अच्छी तो ये एक्स जदि मु एक्स रूल्य वन पकोची है तो वाई एटी के देख ये कैसे हम एक्स रूल्य वन पकड़े थ्री माइनस वन के टू एक्स रन पकड़े वाई रैल्यू हूँ टू है से भाया एक्सटा को मु एक्सटा को जदि मु थ्री पकईबी
एक्स टाक मु थ्री पकेबी, थ्री पकेले वाई रो मूल्य केते हबो थ्री माइनस थ्री इक्वाल टू जीरो, तो थ्री पकेले एठी होची जीरो। सेमिति ए इक्वेशन ने कोन करबा देखिबा, एक्स रो मूल्य ए समीकरण रे एक्स रो मूल्य जदि मु वन नेबी ताहले वाई इक्वाल टू केते हबो फाइव माइनस वन इक्वाल टू फोर, एक्स वन हेले वाई फोर, बुझी पारले। सेमिति एक्स जदि मु कोन नेबी, एक्स नेबी मन कर टू नेबी, एक्स रो मूल्य मु टू नेली तो एटी केते होची वाई इक्वाल टू एक्स इक्वाल टू एटी मु फाइव नेबी हेला, एक्स इक्वाल टू फाइव नेले वाई रो मूल्य केते हबो फाइव माइनस फाइव इक्वाल टू जीरो, तो एक्स रो मूल्य फाइव नेले एटी हबो केते वाई रो मूल्य एटी जीरो हबो, तो टू भी नेले हबो दुई रु अधिक नै पारिबे, जदि मु दुई भी नेबी एटी एक्स रो मूल्य जदि टू नेबी टू नेले केते हबो वाई केते हबो फाइव माइनस टू इक्वाल टू थ्री हबो, यदि आम दुईट नौ समाधान करने दुईटार हो जाए से अधिक निहनी है तो ये के टू नेबी एटी हम के थ्री हम बुझिपारे, तो ये देखा सारिणीटा को करवा सरी लेखचित्र को करवा फास्ट एटी कौन अच्छी ए फास्ट प्रथम इक्वेशन समीकरण मूल्य पकेबा एक्स जदि वन हो वाई हो टू एक्स वन वाई टू ए बिंदु है ना आ गोटे कौन हूँ एक्स थ्री हेले वाई हूँ जीरो, तो एक्स थ्री है वाई जीरो मान से एक्स उपर ही स्थानांक हम तो यहाँ है तार स्थानांक है पे मो लाइन टा टे बंका टा हो तो बुझीनि ग्राफ ठीक हम तो यहाँ है आमर कौन एल वन बा समीकरण वन, तो देखिए समीकरण टू, समीकरण टू एक्स वन वाई फोर, एक्स वन y4 माने एठी हो ना y4 x ए सीधा वन है तो ये बिंदु है आम स्थानांक आ गोटे कौन दे एक्स फाइव हेले वाई जीरो, एक्स फाइव हेले वाई जीरो माने एक्स उपर ही स्थानांक ही हम ना यदि आम एक्स टू नवा वाई थ्री हम ये हम स्थानांक ये जगार हम है तो से आम तो से सब पॉइंट गुड़ाक कौन करवा जोड़ीदे है यहाँ हूँ एल टू बा द्वितीय सरल रेखा, देख द्वितीय समीकरण सरल रेखा है एल टू प्रथम रहा एल वन, देख पे ये कौन छेद करूनी छेद करुचे कि छेद करूनी समांतर मोर ये टे पिक्चर करिवारे टे मो हाथ टे हली जाइए तो यहाँ हूँ कौन समांतर हम है दु जन भर सामान अंतर, तो समांतर थी आम कौन जानते सामान अंतर थी तो छेद बिंदु कौटि भी हम ना छेद बिंदु कौटी हेनी जी छेद बिंदु कौटि हम ना तो तार समीकरण समाधान बाहर ना, तो ये आम समाधान कौन समाधान ना है आम आंसर हूँ कौन ये समीकरण समाधान ना पे बुझीपे जो बुझेली मुझे उदाहरण तीन जाए बुझे, तो नेक्स्ट क्लास रे आम पढ़ा पर तार परवर्त जो अच्छी आमर समीकरण केमी समीकरण गुड़िकर समाधान पर रूल गुड़ाक जो अच्छी पढ़ा, तो एपर्तंत जी जो बुझी न पारिच कमेंट बॉक्स रे कमेंट कर जनाओ, फास्ट भिडटा देखी नब पे जो मैंने न देखीच तो समीकरण कौन भल से बुझीपार। थैंक यू।